हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू द माय न्यू ब्लॉग। गाइस मॉर्निंग इतना ठंडी है गोवा में, गाइस बहुत ठंडी है। तो यहाँ पे गाड़ी आई है, पप्पा खाली कर रहे हैं हम लोग। ये वाला बिल्डिंग वो दिन में कार्ड देने आया था, तो इन लोग को ऑर्डर किया है यहाँ पे। गाइस सर ना खाना खाने गया है, अभी थोड़ा एक पेमेंट लेना था मुझे, और जैसे यहाँ पे सब वर्कर्स लोग बैठा है। सो अभी सर खाना खा के आएंगे, बाद में हमको मिलेंगे। देखो ये वाला ये भी अच्छा, इसका पीछे स्विमिंग पूल भी है, देखा नहीं है गाइस, थोड़ा सा डीप में है वो स्विमिंग पूल। और स्विमिंग पूल ये नज़ारे के साथ होगा। चलो गाइस, ये गाड़ी खाली हुआ है, अभी चलते हैं दूसरा लोकेशन पर। आज मैं और पापा है, इतना ठंड है गाइस, और लेट भी हुआ है आज बहुत। सो गाइस, अभी बैंक में पहुंचा है, थोड़ा बैंक में काम है, IDBI वास्को की। बैंक का काम तो हुआ है, सो अभी चलते हैं दूसरा काम पे। देखो IDBI, अभी चलते हैं दूसरा बैंक पे। पापा अंदर बात कर रहे हो। ये है सिटी सेंटर ऑफ द वास्को। सो गाइस, वहाँ पे भी जाके आया, एंड देन यहाँ पे मेरा तो थोड़ा गाड़ी का काम आने लगा। ये एक आईना बिठाने का था, तो बिठा रहा, आईना बिठाएंगे, बाद में घर पे जाएंगे। वो सर्विस वाला लोग ने यहाँ पे एक बीच में ये नहीं था, बीच में मेरे पास कैमरा स्टैंड भी नहीं था, मैं उसमें कैमरा घुसा के ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था, तो इसका वजह से वो पापा बोल रहे हैं अभी करेंगे। सो गाइस, हम लोग रुके थे जूस पीने के लिए यहाँ पे, और पापा भी